નમસ્કાર ધોરણ દસના વહાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયો લેક્ચરની અંદર તમારો હિન્દી વિષયનો પાઠ નંબર પંદરમો છે હે મહાન શક્તિ એમનું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાયનું સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયો લેક્ચરમાં જોવાના છીએ સાથે સાથે એક નાનકડી વાત કરી દઈએ નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર અન્ય પાઠના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન આપેલા છે અને જો તમારે તેની પીડીએફ જોઈતી હોય તો એની પીડીએફ માટે લિંક પણ આપણે ત્યાં ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપેલી છે તો જોઈએ પ્રશ્ન પહેલો નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે નીચે દઈએ ગયે વિકલ્પ મેસેજ સહી વિકલ્પ चुनकर खाली जगह पहलू जनशक्ति की चेतना द्वारा भारत में लाना चाहिए महाक्रांति हम है नवयुग के अग्रदूत निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए जमा पहलू कवि ने जनशक्ति को संबोधित करते हुए क्या कहा कवि ने जनशक्ति को संबोधित करते हुए कहा कि वह खुद भी जागे और दूसरों को भी जागृत करे जिससे लोगों में नई चेतना आए और वे धरती को स्वर्ग बनाए तथा नई दुनिया का निर्माण करें और सभी सुख शांति से महाजागरण गर्जन से किसकी प्राप्ति होती है होगी तो महाजागरण गर्जन से लोगों में निरंतर चेतना की प्राप्ति होगी महाजागरण गर्जन से मजदूरों और किसानों में ऐसी चेतना जागेगी जो कभी थकेगी नहीं और नहीं कभी समाप्त होगी त्रीजु हम नवयुग के अग्रदूत कैसे बन सकते हैं तो नवयुग के अग्रदूत बनने के लिए हमें काल रूपी सागर के असाधारण नाविक बनना है समानता का प्रकाश फैलाने वाले दीपक बनना है विजय प्राप्ति की चाह रखने वाले क्रांतिकारी बनना है हम उन्नति के पथ पर आगे बढ़कर लोगों का मार्गदर्शक करके नवयुग के अग्रदूत बन सकते हैं प्रश्न त्रीजो निम्नलिखित प्रश्नों के सविस्तार उत्तर लिखिए जमा पहलू कवि ने मजदूर एवं किसान को क्या प्रेरणा दी है तो कवि ने मजदूर एवं किसान को स्वयं जागने और दूसरों को भी जागरूक करने की प्रेरणा दी है कवि ने मजदूर और किसान के श्रम की वंदना की है कवि का कहना है कि असंतोष की आग बुझाकर लोगों में संतोष की भावना लानी है विकास के राह पर निरंतर आगे बढ़ते जाना है इस तरह कवि ने मजदूर और किसान को जागरूक होकर आगे बढ़ने की प्रेरणा दी है बीजू हे जनशक्ति महान गीत के माध्यम से कवि ने जनमानस को क्या संदेश दिया है तो हे जनशक्ति महान गीत के माध्यम से कवि ने जनमानस को खुद जाग कर दूसरों को भी जागने का संदेश दिया है कवि जनमानस में समानता की भावना लाना चाहते हैं जनमानस में उठने वाली असंतोष की ज्वाला को बुझाकर उन्हें उन्नति की राह में चलने के लिए प्रेरित करते हैं कवि पृथ्वी पर ऐसी दुनिया का निर्माण करना चाहते हैं जिसमें लोग अमन और सुख शांति के से रह कवि ने जनमानस को खुद जागने और दूसरों को भी जगाकर उन्नति पथ पर निरंतर आगे बढ़ने का संदेश दिया है प्रश्न चौथो निम्नलिखित शब्दों के दो दो पर्यायी वाची शब्द लिखिए जिम्मे पहलू अविराम तो यहाँ से निरंतर और लगातार बीजू मेघा तो बुद्धि और मति त्रीजु अभिमान तो गर्व अहंकार चौथु जल्दी तो सागर समुद्र पांचवु निम्नलिखित शब्दों के, के विलोम शब्द लिखिए असंतोष तो संतोष निर्माण तो विनाश प्रकाश तो अंधकार विजयी तो पराजय निम्नलिखित शब्दों की संधि विशेष विच्छेद कीजिए उन्नति तो उत्वत्ता नति नाविक तो नववत्ता इक વિજયો ઉન્માદી આવશે વિજયવત્તા વધતા ઉન્માદી તો મિત્રો આ હતું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડીયો લેક્ચરમાં ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત